welcome to my channel Study with Bapi. We are coming to the next video, the second part of the MCQ questions discussions. हम लोग पिछले वीडियो में आई नो वाई द केस बर्ड सिंग्स उसका जो MCQ क्वेश्चंस के बारे में डिस्कस करते थे उसका सेकंड जो पार्ट है हम लेके चले आए हैं. तो चलो हम लोग स्टार्ट करते हैं. लेट्स स्टार्ट हियर इन द प्रीवियस वीडियो वी हैव डिस्कस्ड 10 questions. Now we are just going to start the 11th number of 11 questions. Which phrase best describes the caged bird song here? So here the answer is the B, fearful trill. तो fearful trill का बारे में बताया जाए. caged bird जो यहाँ पर is a living a life of captivity is a life of full of fear or helplessness. It expression itself the form of a thrilling song filled with a dread. तो यहाँ पर जो fearful trill है उसके बारे में यहाँ पर जो फ्रेज जो केज बर्ड का जो सॉन्ग है उसमें जो फीलफुल टील का जो बात किया गया है उसके बारे में यहाँ पर बताया गया है. क्वेश्चन नंबर 12 पे वेयर कैन वी हियर द केज्ड बर्ड वॉइस? वी कैन हियर इट ऑन अ डिस्टेंट हिल. डिस्टेंट हिल में केज्ड का वॉइस हम लोग सुन सकते हैं यहाँ पर. हुम आर द फैट वर्म्स वेटिंग फॉर? किसके लिए? द फ्री बर्ड जो हुम वर्म्स के लिए, फैट वर्म के लिए वो तैयार रहता है, वो अपेक्षा करता है वहाँ पर. Since the free bird has no restrictions, it can eat what it wants. जो उसको चाहे वो उसको खा सकता है. It flies through the trees. It seems like the fat worms are waiting to be eaten by the free bird. Next question is here, question number 14. Why does the free bird dip its wings? तो हम लोग जानते हैं इसका आंसर in the orange sun rays. जहाँ पर उसका जो wings है उसको वहाँ पर वो फैला सकता है. वो सन को बेसिकली वो जो wind है wind को claim करता है. 15 नंबर में आते हैं. व्हाट अदर एट्रोसिटीज दैट्स इन द केज्ड बर्ड फेसिंग बिसाइड बीइंग इम्प्रिजन्ड? तो उसके अंदर केज्ड बर्ड के अंदर जो जब वो इम्प्रिजन होता है उसके अंदर कैसा एट्रोसिटी जो आता है बेसिकली. तो यहाँ पर उसके अंदर में आता है कि उसको लगता है कि उसका जो पंख है उसको काट दिया गया है एंड फीट्स आर टाइड. सो 15A इज द करेक्ट आंसर. द केज्ड बर्ड्स विंग्स हैव बीन क्लिप्ड बाय इट्स ओवर owner so that it may not fly away. It feels that tired ruthlessly. Question 16 में पूछा जा रहा है what does the poem I know why the caged bird sings describe? इस कविता में जो injustice है enslaved creatures के ऊपर तो उसको यहाँ पर बताया गया है. The poem compares the condition of a free bird to a caged bird. It indirectly talks about the confinement of the African community as compared to the white Americans. Thus it talks about the discrimination injustice towards this who have been enslaved. 17 में आता है व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन द सॉन्ग्स ऑफ टू वर्ड्स. यहाँ पर पहला जो ऑप्शन है वन सिंग्स ऑफ नेचर, जो पहला जो प्रकृति का गाना गा रहा है, दूसरा जो फ्रीडम के लिए गाना गा रहा है. दैट्स द अदर थिंग्स ऑफ फ्रीडम. यस द फ्री बर्ड फ्लाइज थ्रू द स्काइज इन द लैप ऑफ नेचर. So it sings what it sees. The caged birds cannot see nature, so it sings for longevity, longingly about freedom. 18 नंबर क्वेश्चन में आते हैं. वहाँ पर हम लोग देखेंगे why the caged bird talk about down his cage. क्यों caged bird उसका जो केज है यहाँ पर तो वहाँ पर वो बता रहा है क्योंकि बेसिकली वो जानता है कि इज हेल्पलेसली हैंग्री. वो हेल्पलेस है बेसिकली और गुस्सा भी कर रहा है. तो इसके लिए वो बेसिकली जो उसका केज जो है वो चाहता है उससे निकल जाए लेकिन उसको कुछ नहीं कर सकता है वो क्योंकि वो इम्प्रिजन में बंदी है. बेसिकली इम्प्रिजन्ड, ही वाज इम्प्रिजन्ड. द केज्ड बर्ड इज इम्प्रिजन्ड अगेंस्ट इट इज वेल. उसकी इच्छा के विरुद्ध में जाकर उसको बंदी बनाना गया है. एंड इट वांट्स टू फ्लाई बट कैन नॉट. उड़ना चाहता है उड़ नहीं पाता है. दिस इज कैप्टिविटी एंड हेल्पलेसनेस दैट मेक्स इट स्टॉक डाउन द केज एंग्रीली. चूज द वन ऑफ द डिसएडवांटेज ऑफ बीइंग इनसाइड अ केज एज गिवन इन द पोएम. जो कविता में दिया गया है डिसएडवांटेज जो होता है बेसिकली यू हैव लिमिटेड विजन. तुम्हारा जो तुम जब तुम केज में रहते हो, जब बंदी हम लोग रहते हैं तो पूरा जगत को देखना, चार पास में देखना, उसको उसका जो लिमिटेशन है उसको होता है. लेकिन व्हेन वी आर जस्ट गेटिंग फ्री देयर इज नो लिमिटेशन, देयर इज नो रेस्ट्रिक्शंस जस्ट टू वॉच एवरीथिंग एल्स व्हाटएवर वी वांट टू वॉच. तो दिस इज द बी इज द करेक्ट आंसर. यू आर इनसाइड अ केज, यू कैन नॉट रोम अराउंड यू एट फ्री विल. अपने इच्छा में जहाँ खुशी तुम नहीं जा सकते हो, जहाँ पर तुम्हें जाना चाहिए जाना है तुम्हारी इच्छा हो और तुम कोशिश करोगे भी नहीं कर पाओगी. तो दस यू हैव ए लिमिटेड विजन. 20 नंबर क्वेश्चन में देखते हैं व्हाट इज द टॉपिक ऑफ कन्फ्लिक्ट प्रेजेंटेड बाय मैरी एंग्लू. तो यहाँ पर कौन सा टॉपिक कन्फ्लिक्ट को यहाँ पर बताया गया है? डिस्क्रिमिनेशन वर्सेस अमंग द इंडिविजुअल्स. दिस इज द करेक्ट आंसर. द मेन कन्फ्लिक्ट ऑफ द पोएम इज द डिस्क्रिमिनेशन बिटवीन ब्लैक्स एंड वाइट्स.
सो थ्रू द मेटाफोर ऑफ द केज्ड बर्ड एंड अ फ्री बर्ड, यहाँ पर ये मेटाफोर को यूज़ किया गया है. व्हाट डज द थिंग्स अननोन रेफर टू, ना अननोन का रेफर एक्चुअली फ्रीडम बताया गया है. फ्रीडम ही है, जो वो जानता नहीं है किसके लिए गा रहा है, लेकिन दैट इज़ द फ्रीडम ही नीड्स टू जस्ट एस्केप फ्रॉम द बॉन्डेज ऑफ द स्लेवरी. Here the caged bird cannot fly freely. Yes, it does not know about the things that a free bird enjoys. The freedom is described as a things unknown. फिगर ऑफ स्पीच के बात किया जाए तो इस पैसेज में मेटाफोर का ज़्यादा यूज़ किया गया है. मेटाफोर इज़ द करेक्ट आंसर. तो यहाँ पर मेटाफोर जो है उसका आंसर बहुत ज़्यादा डिस्कस किया गया है. क्योंकि केज्ड बर्ड, फ्री बर्ड, ये सब मेटाफोरिकली यूज़ किया गया है, जहाँ पर अफ्रीकन कम्युनिटी और वाइट कम्युनिटी के बारे में बात किया जा रहा है, अमेरिकन कम्युनिटी के बारे में बात किया जा रहा है. 23rd में देखते हैं व्हिच थीम इज द प्रीडोमिनेंट इन द पोएम. थीम क्या है कविता का? ऑब्वियसली फ्रीडम एंड कन्फाइनमेंट, क्योंकि कवि ने यहाँ पर जो फ्री बर्ड और केज बर्ड के बारे में बताया, दिस कंट्रास्ट जो है ये दोनों के लाइफस्टाइल के ऊपर है. 24 व्हिच कंट्रास्टिंग टोन्स आर यूज्ड इन द पोएम आई नो व्हाई द केज बर्ड सिंग्स. यहाँ पर हैप्पीनेस एंड पेन, एक में जहाँ पर बहुत ज़्यादा खुशी है, आनंद का जो टाइम का जो फ्रीडम है, और दूसरे टाइम में बहुत जो कष्ट है, बहुत पेन है वहाँ पर. तो दस फ्यू पैराग्राफ्स आर देयर्स एंड द जॉयफुल टोन, द जॉयफुल टोन एंड डिस्क्राइब्स. वहाँ पर दूसरे पैराग्राफ में यहाँ पर देखते हैं जो केज बर्ड का जो पेन होता है, पेनफुल टोन को यहाँ पर हाईलाइट किया गया है. लास्ट क्वेश्चन 25, व्हाई इज द पोएम आई द केज बर्ड सिंगिंग ऑटोबायोग्राफिकल. व्हाई इज द पोएम आई नो बाई ऑटोबायोग्राफिकल. बेसिकली ये मैरी एंग्लो का विक्टिम है. मैरी एंग्लो जो विक्टिम थे रेसिज्म का मतलब विक्टिम थे अफ्रीका अमेरिकन, अफ्रो अमेरिकन जो थे, तो उनसे फेस अ लॉट ऑफ डिस्क्रिमिनेशन इन सोशल सर्कल टू डिस्कस देयर ओन फ्लाइट इन द पोएम. अगर तुम मेरे वीडियो में जाओगे, मेरे पिछले बहुत सारे वीडियो वहाँ पर है इस कविता के ऊपर, आई नो व्हाई द केज बर्ड सिंग, वहाँ पर तुम लोग देख सकते हो कि उसका लाइफ का जो डिस्क्रिप्शन है दिया हूँ वीडियो में, तो कितना कष्ट उठाना पड़ा था. एंड हैव टू गो विद अ लॉन्ग स्ट्रगल के बारे में मैंने कविता में बताया हूँ. जरूर वीडियो को देख लो, उसका अच्छा कॉन्सेप्ट अभी क्लियर हो जाएगा. तो यहाँ पर हम लोग शॉर्ट क्वेश्चन जो 25 था उसका हम लोग ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं. उसके बाद में जो क्वेश्चन आने वाला है तो उसको हम लोग नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे. टिल सब्सक्राइब माई चैनल एंड जस्ट गिव योर ओपिनियन about on the videos. If you have any questions you can ask me, तो मैं ज़रूर उसका आंसर दूंगा. थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग माई वीडियो. थैंक यू.